दोस्तों कल मैंने एक वीडियो बनाया था जिसमें बताया था कि अगर आप आईआरसीटीसी से टिकट बुक करते हैं तो हो सकती है आपको जेल, क्योंकि आप पर्सनल आईडी से टिकट बुक करेंगे और उसको सेल करेंगे या किसी और को देंगे तो आपके ऊपर लग जाएगी धारा 143, जो कि आईआरसीटीसी की बहुत ही गंभीर धारा है। इसके तहत आपको 10,000 रुपये का जुर्माना और 3 साल की जेल भी हो सकती है। तो दोस्तों बहुत से लोगों ने कमेंट किया था कि आप बताइए कि आईआरसीटीसी की एजेंसी या फिर लाइसेंस कैसे ले सकते हैं। तो दोस्तों आज हम इसी टॉपिक पर बात करेंगे कि आप आईआरसीटीसी का लाइसेंस कैसे ले सकते हैं और अनलिमिटेड टिकट उसके थ्रू कैसे बुक कर सकते हैं, कैसे सेल कर सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो में बने रहें, लास्ट तक देखते रहें, आपके लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होगा। आगे बढ़ने से पहले प्यार भरा रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दिया करिए। आपका एक लाइक ही वीडियो की मेहनत को सफल बनाता है, तो लाइक ज़रूर कर दिया करिए। तो वीडियो में आगे बढ़ते हैं, वीडियो काफ़ी ज़्यादा लंबा हो जाएगा, इस वजह से सिर्फ मेन टॉपिक पर मैं आज बात करूँगा। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, आपको करना है आईआरसीटीसी की वेबसाइट पर विजिट, irctc.co.in पर विजिट करने के बाद यहाँ पर आप सबसे नीचे वाले ऑप्शन पर आएंगे। एजेंट्स वाला एक ऑप्शन आपको नजर आएगा, इसके ऊपर आपको करना है क्लिक। जैसे ही क्लिक करेंगे आपको एक और ऑप्शन नजर आएगा, आईआरसीटीसी ऑथराइज्ड सर्विस प्रोवाइडर, इसके ऊपर भी आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे आपके सामने एक पीडीएफ फाइल खुलकर आ जाएगी। इसको आप जूम कर लीजिए तो ज़्यादा बेहतर रहेगा आपके लिए। जूम करने के बाद आपको बहुत से ट्रेवल्स के नाम नजर आएंगे यहाँ पर, लेकिन इनके ऊपर आपको ध्यान नहीं देना है। अब मैं उन लोगों की बात कर लेता हूं जो लोग नेपाल में बैठकर आईआरसीटीसी का लाइसेंस लेना चाहते हैं, या फिर कुवैत में बैठकर लेना चाहते हैं, या फिर थाईलैंड में, बांग्लादेश में, या फिर दुबई में ही बैठकर आईआरसीटीसी का लाइसेंस लेना चाहते हैं। तो आप इन ट्रेवल से संपर्क कर सकते हैं। इस ट्रेवल का नाम आप गूगल पर सर्च करिए, उनका कॉन्टैक्ट नंबर आ जाएगा, सब कुछ आ जाएगा उसके ऊपर। दोस्तों ये तो हो गई इंटरनेशनल लेवल की बात। अब यहाँ पर उन एजेंट्स के नाम है जो आईआरसीटीसी की तरह डायरेक्ट पर्सनल बुकिंग देते हैं, जैसे कि क्लियर ट्रिप, मेक माई ट्रिप, यात्रा ऑनलाइन प्राइवेट लिमिटेड। ये सारी जितनी भी वेबसाइट हैं ये आईआरसीटीसी का पर्सनल बुकिंग देती हैं। अब मैं उन टॉपिक्स पर बात कर लेता हूँ जो मेन हमारा टॉपिक है। तो यहाँ पर ये है B2B सर्विस प्रोवाइडर की लिस्ट। यहाँ पर हैं टोटल 32 एजेंट। यहाँ पर एजेंट्स के नाम दिए गए हैं, ट्रेवल के नाम दिए गए हैं, उसके आगे एक ईमेल आईडी दी गई है, उसके आगे मोबाइल नंबर दिया गया है, उसके आगे अल्टरनेट मोबाइल नंबर दिया गया है। तो यहाँ पर इस तरह से 32 ट्रेवल एजेंसी हैं जो कि ऑथराइज एजेंट बनाती हैं आईआरसीटीसी का। अब आपको क्या करना है, अब आपको करना है इन नंबरों पर कॉल। यहाँ पर आप देख सकते हैं एजेंसी का नाम, सामने मोबाइल नंबर देख सकते हैं। इस नंबर पर कॉल करेंगे। आप कॉल करने के बाद उनसे रेट तय करिए, जैसे कि 5,000 बताएंगे या 6,000, 7,000, 8,000, कोई भी रेट बताएंगे। आप कंसेशन कराइए 5,000, 6,000 रुपये तक आईआरसीटीसी का एजेंट आप बन सकते हैं, लाइसेंस आप ले सकते हैं। तो यहाँ पर 32 एजेंट हैं, जो आपको समझ में आए उसके ऊपर आपको कॉल करना है, जो कंपनी आपको समझ में आए उसके ऊपर कॉल करना है, इनसे संपर्क करना है और आपको ले लेना है आईआरसीटीसी की एजेंसी। आप बुक कर सकते हैं अनलिमिटेड टिकट, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी सेल करने में। इस वीडियो में अगर कुछ ना समझ में आया तो आप कमेंट में पूछ सकते हैं। साथ ही साथ वीडियो को कर दिए लाइक, चैनल को सब्सक्राइब। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग।